नाजरीन, 5 साल बाद तुर्की के सदर उर्दुगान की पाकिस्तान आमद है। शहर दस्तूर तुर्क झंडों से सजा दी गई है और शाही किस्म का प्रोटोकॉल अरेंज किया गया है। जैसे ही तुर्क सदर उर्दुगान की पाकिस्तान आमद होगी, उनका तैयारा पाकिस्तान की हदूद के अंदर दाखिल होगा। वहीं पर पाक फजाइया के JF-17 थंडर उनको अपने हिसार के अंदर लेकर बाहिफाजत इस्लामाबाद पहुंचाएंगे और वहां पे अहम तरीन मीटिंग्स की जाएंगी। यह दौरा इंतहाई अहम है क्योंकि जो उर्दुगान हैं वो अकेले नहीं आ रहे, उनके साथ दीगर वुज़रा भी हैं, उसके साथ सरमायाकार भी हैं और दीगर जो अहम शख्सियात हैं वो इस्लामाबाद आएंगी। और ये तीसरा इस्लामी मुल्क का दौरा है जो कि उर्दुगान करने वाले हैं। इससे पहले वो मलेशिया गए, उसके बाद इंडोनेशिया गए और अब आज वो पाकिस्तान आएंगे। और इस मुलाकात के अंदर क्या होने वाला है, किन पॉइंट्स के ऊपर, अहम पॉइंट्स के ऊपर जो है वो बातचीत की जाएगी, दोनों ममालिक के दरमियान कौन से जो हथियारों के मुआहिदे हैं वो हो चुके हैं और होने वाले हैं, ये तमाम तर तफसीलात आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले हमारी आपसे दरख्वास्त है कि इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को लाजमी दबाइए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। तो नाजरीन, आज पाकिस्तान की दफ्तर खारजा ने यह ऐलान कर दिया है कि आज शाम बुध के रोज जो है वो तुर्की के सदर उर्दुगान पाकिस्तान लैंड करेंगे और यहां पे उनकी मुलाकात होगी पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ से। शहबाज शरीफ के तुर्की के साथ दरीना ताल्लुकात भी हैं और पाकिस्तान के भी तुर्की के साथ बहुत सारे जो ताल्लुकात हैं वो हैं। बहुत सारे शोबाजात के अंदर हम मुश्तरका तौर पे काम कर रहे हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे वो 10 पॉइंट्स जिनके ऊपर मजीद जो ताउन है उसको बढ़ाया जाएगा। लेकिन उससे पहले हम बात कर लेते हैं कि पाकिस्तान में आके किन किन लोगों से मुलाकात की जाएगी। सबसे पहले तो शहबाज शरीफ हमारे प्राइम मिनिस्टर जो हैं उनके साथ मुलाकात होगी। उसके अंदर बातें जो हैं, अहम बातें वो जेरे बहस लाई जाएंगी। उसके बाद सदर जो हैं उनके साथ मुलाकात की जाएगी, पाकिस्तान के और तुर्की के सदर की मुलाकात होगी और ये तमाम तर जो सूरत हाल है वो एक प्लेटफॉर्म के थ्रू होगी और वो प्लेटफॉर्म है हाई लेवल स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन काउंसिल। ये पाक और तुर्की मुश्तरका एक काउंसिल बनाई गई है, एक प्लेटफॉर्म है जिसके तहत इन दोनों ममालिक के तमाम तर प्रोजेक्ट्स भी जो है वो पाए तकमील पे पहुंचाए जाते हैं और इसके बाद जो मुज़ाकरात होते हैं वो भी इसके थ्रू ही होते हैं। तो 2020 के अंदर लास्ट टाइम ये सब कुछ हुआ था और अब 5 साल 2025 के अंदर जो है ये दोबारा से सब कुछ होने जा रहा है और ये जो मौका है वो इंतहाई अहम है क्योंकि मिडल ईस्ट की सूरत हाल बिगड़ रही है और उसके अंदर तुर्की का भी कुछ ना कुछ हिस्सा है और उस सारे मामले को भी जेरे बहस लाया जाएगा जिसके अंदर गजा की सूरत हाल भी होगी। गजा के अंदर जंग बंदी तो हो चुकी है लेकिन अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ये कट्टा एक दफा दोबारा खोल दिया है। कैसे? वो ऐसे कि डोनाल्ड ट्रंप ने, आपने सुना होगा, कहा कि गजा के अंदर जो है वो हम चाहते हैं गजा के फलस्तीनी जो लोग हैं वो यहां से निकल जाएं और उनको वो शिफ्ट करना चाह रहा है उर्दन के अंदर और उसके बाद मिस्र के अंदर, और जो कि दोनों ममालिक इनको लेने से इनकारी हैं। और उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप की, अमेरिका की सऊदी अरब के साथ भी इसके ऊपर जो है वो क्लैश जारी है कि वो चाहता है कि सऊदी अरब के पास शहर मौजूद है, जगह मौजूद है, ये फलस्तीनी जो लोग हैं गजा से निकल के सऊदी अरब क्यों नहीं चले जाते। तो ये सारा मामला भी मौजूद है और इसके ऊपर जो तुर्की है उसका अपना एक स्टैंस है। जब ये जंग जारी थी तो उसके अंदर तुर्की ने बहुत ही जो स्ट्रेट स्टांस है, मौकिफ है, वो अपनाया था और उसने अमेरिका को जो टोक पैगाम है वो 12 दफा दिया था कि हम लोग इस जंग के अंदर बिल्कुल जो है वो खड़े हुए हैं गजा के साथ और जो जो फलस्तीनी भाइयों को मदद चाहिए होगी तो उसके साथ हम खड़े होंगे। तो अब ये मुलाकात के अंदर ये मामला भी डिस्कस किया जाएगा कि गजा के अंदर कैसे मामला अब जो है वो चलाने हैं। और उसके बाद जो शाम का मामला है जहां पे अभी रिसेंटली हुकूमत का तख्ता उल्टा गया और वहां पे जो अल जुलानी है और वो तुर्की के हमायत याफ्ता हैं, वो आएंगे, आकर हुकूमत कायम कर चुके हैं। तो उस सारे मामले को भी जो है वो जेरे बहस लाया जाएगा। और इसके साथ अगर हम बात करें पाकिस्तान और तुर्की की, तो पाकिस्तान और तुर्की के पहले भी बहुत सारे जो प्रोजेक्ट्स हैं वो चल रहे हैं लेकिन सिक्योरिटी जराए ने इस बात की तस्दीक भी कर दी है कि पाकिस्तान तुर्की से मुलजम प्रोजेक्ट के जरिए बहरी जहाज, जंगी बहरी जहाज खरीदने वाला पहला मुल्क है। सिर्फ यही नहीं बल्कि पाकिस्तान तुर्की से आकंची, बैरक्तार और TB2 जैसे ड्रोन्स भी खरीद
चुका है। इसके अलावा अगर हम मजीद बात करें तो पाकिस्तान और तुर्की का 5th जनरेशन फाइटर जेट कॉन का ज्वाइंट वेंचर भी कामयाबी से आगे बढ़ा है और इसके अलावा वो दर्जनों के हिसाब से BCO जो प्रोजेक्ट्स हैं वो इन दोनों ममालिक के हैं और जो कि मजीद बढ़ने वाले हैं। अगर हम उन 10 पॉइंट्स की 10 नुकात की बात करें जिनके ऊपर ये सारी मीटिंग मुनहसर है तो उसके अंदर सबसे पहला नुकता जो है वो सियासी ताउन है, जिसके लिए मैंने आपको बताया कि एक कौंसल जो है वो बनाई गई है जिसका नाम हाई लेवल स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन काउंसिल है, जिसके थ्रू ये दोनों सियासी जो क़यादत हैं दोनों ममालिक की वो आपस में जो है वो राब्ते करती हैं, मुज़ाकरात किए जाते हैं और सारे मामला जो हैं वो देखे जाते हैं। तो ऐसे ही सियासी ताउन मजीद बढ़ाया जाएगा दोनों अतराफ से। और अगर हम दूसरे पॉइंट की बात करें तो वो है दहशत गर्दी के खिलाफ ताउन। जो दहशत गर्दी बढ़ चुकी है मिडल ईस्ट के अंदर भी है और ये पाकिस्तान के अंदर भी है और दूसरे ममालिक के अंदर भी है, उसके खिलाफ हमने क्या एक्शन लेना है उसके ऊपर भी जो है वो सारी बातचीत जो है वो की जाएगी। और इसके अंदर जो हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनका भी मुश्तरका तावन जो है वो उनकी जो सर्विसेज हैं वो ली जा सकती हैं। और इसके साथ जो इंसदादे मनी लॉन्ड्रिंग है और इंसदादे दहशत गर्दी की माली मामनत है उसके अंदर भी शराकत दारी को फरोग दिया जाएगा। इसके बाद अगर हम बात करें तो इस्लामी फोबिया के खिलाफ इकदाम भी किए जाएंगे, क्योंकि इस्लाम वो मजहब है जिसके ऊपर ये इल्जाम लगाया जाता है कि ये लोग दहशत गर्द हैं। बाकी और किसी भी मजहब के लोगों को ये नहीं कहा जाता कि तुम लोग दहशत गर्द हो, वहां पे उनके पर्सनल उनके जाती एक्ट की बिना पर उन फर्दन कहा जाता है कि ये बंदे ने ये काम किया तो इसलिए दहशतगर्द है। किसी के भी बंदे के जो फर्द का एक्ट होता है उसको बुनियाद बनाकर आप पूरे के पूरे एक रिलीजन को हिट नहीं करते, लेकिन इस्लाम के हवाले से ये दोहरा मयार देखा गया है तो इसलिए इसके ऊपर भी काम होगा क्योंकि दोनों ममालिक जो हैं वो इस्लामी हैं। और इसके अलावा अगर हम चौथे पॉइंट की बात करें तो वो इलाकाई और आलमी अमूर पर इश्तराक है। जैसे मैंने आपको बताया कि गजा और शाम के ऊपर भी एक जो बातचीत है वो होगी, तो उसके साथ साथ मसला कश्मीर, अफगानिस्तान में अमन और मशरकी बहरिया रूम में इस्तेहकाम और आलमी अदम फैलाव जैसे मामला पे तबादला ख्याल भी किया जाता भी रहा है और अब भी किया जाएगा। और इसके बाद पांचवा जो नुकता है वो है दिफाई और सिक्योरिटी ताउन। और इसके अंदर भी पाकिस्तान ने जो है मैंने आपको पहले बताया बहुत सारी जो ड्रोन्स हैं वो खरीदे भी हैं और इसके अलावा बहरी जहाज के अंदर भी जो हमने खरीदो फरोख्त है वो की है और इसकी तस्दीक सिक्योरिटी ज़राए भी कर रहे हैं। तो अब भी ये जो है वो हमें देखने को मिल सकता है कि मजीद इसी शोबे के अंदर ताउन बढ़ाया जाए। उसके अलावा छठा नुकता जो है वो है तवानाई का ताउन, और जिसके अंदर पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान तवानाई के शोबे में बाहमी ताउन को फरोग देने के लिए HLSCC वही हाई लेवल स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन काउंसिल जो है एक मौसर प्लेटफॉर्म पहले से ही मौजूद है। इसके तहत दोनों ममालिक बिजली की तकसीम, हाइड्रोकार्बन की पैदावार और LNG और दीगर तवानाई मंसूबों में सरमायाकारी पे काम करेंगे और कर भी रहे हैं। और इसके अलावा सातवां जो नुकता है वो है तिजारत और सरमायाकारी, और HLSCC दोबारा से उसके तहत ही दोनों ममालिक ने तजारती हुजम बढ़ाने और आज़ाद तजारती मुआहिदे FTA पर मुज़ाकरात जारी रखने का अज़म जाहिर किया है। और इसके अलावा आठवें अगर पॉइंट पे हम बात करें तो बैंकिंग और मालियाती ताउन, पाकिस्तान और तुर्की के मरकजी बैंकों के दरमियान तकनीकी ताउन और करेंसी के तबादले के मुआहिदे यानी कि करेंसी स्वैप एग्रीमेंट जो है उसकी तजदीद पर भी इत्तफाक किया गया है, उसके ऊपर भी हमें मजीद पेशरफ देखने को मिल सकती है। और इसके अलावा अगर हम 9वें पॉइंट की बात करें तो वो है नकलो हमल और मवासलात का। इसके अंदर हमारा जो ट्रांसपोर्ट के शोबे के अंदर और जो सड़क बनानी है, हमने ट्रेन का सफर है और फजाई जो राब्ते हैं उसको बढ़ाने के लिए काम किया जाएगा। और जिसके लिए हमने पहले देखा कि इस्लामाबाद, तेहरान और इस्तांबुल ने जो है वो रोड कॉरिडोर की बहाली के हवाले से बताया हुआ है और जो कि ITI के नाम से जाना जाता है, उसके लिए मुश्तरका इक़दाम किए जा रहे हैं ताकि तजारती सरगर्मियों में इजाफा हो सके। इसके अलावा आखिरी और जो अहम तरीन पॉइंट है वो है सकाफत और सियाहत का। HLSCC के जरिए दोनों ममालिक के दरमियान सियाहत, फिल्म, मीडिया, सकाफती वरसे के तहफ़्फ़ुज़ और मुश्तरका फिल्म प्रोडक्शन के शोबों में ताउन को फ़रोग दिया जाएगा। इसके अलावा दोनों ममालिक की कौमी नशरियाती इदारे TRT उनका और PTV हमारा एक दूसरे के साथ प्रोग्राम्स और मवाद के तबादले पर भी मुत्तफ़िक हो चुके हैं। तो ये तमाम तर वो पॉइंट्स हैं जिनके ऊपर इस सारी मुलाकात के अंदर, इस सारे दौरे के अंदर जो कि 2 रोज़ा दौरा है और तुर्की के जो सदर हैं उर्दुगान वो 2 रोज़ के लिए पाकिस्तान विजिट करें और इसके अंदर जो है वो ये तमाम तर चीज़ें ज़ेर बहस लाई जाएंगी और इनके ऊपर गुफ्तगू होगी। लेकिन जो अहम तरीन बात है वो ये है कि गज़ा वाला जो मसला है वो बहुत ही अहम है और हम
सब लोग पाकिस्तानी खास तौर पर ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये दोनों ममालिक मिलकर गजा के लिए कुछ करें, क्योंकि उनके ऊपर एक बार फिर जंग मुसल्लत करने की कोशिश की जा रही है। पहले जंग बंदी का जो एक ढकोसला है वो उनको दिया गया और जिसके नतीजे में फिर वहां की जो फलस्तीनी तंजीम है उसने जो हॉस्टेजेस थे उनको रिहा भी करना शुरू कर दिया। लेकिन अब दोबारा कहा जा रहा है कि हम लोग ये फलस्तीनी जो हैं वो अपना ही इलाका छोड़ के यहां से निकल जाएं। तो जब वो अपना इलाका छोड़ के जाएंगे तो दोबारा से ये जंग शुरू होने के खदशात जो हैं वो मौजूद हैं और अभी तक तमाम तर हॉस्टेजेस जो इसराइल के थे उनको रिलीज नहीं किया गया। और फलस्तीनी तंजीम ये कह भी चुकी है कि हम हो सकता है कि मजीद अब ये ना करें और वो जो मुआहिदा जंगबंदी का करवाया गया था और जिसका क्रेडिट ट्रंप को दिया गया था वो हो सकता है उसे छिन जाए, क्योंकि वो दोबारा से यहां पे जंग शुरू करने का जो इरादा है वो रखता है। तो इस हवाले से और बाकी ये जो हमारी तरक्की है, माशी तरक्की है और दूसरे शोबाजात हैं उनके अंदर भी ये मुलाकात, ये दौरा इंतहाई अहम साबित होने वाला है। और जैसे ही जो तुर्की के सदर हैं उर्दुगान पाकिस्तान आएंगे मजीद अपडेट्स के लिए जानने के लिए, और जैसे ही तुर्की के सदर पाकिस्तान आएंगे आकर जो भी अपडेट्स होंगी वो जानने के लिए इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना हरगिज मत भूलिएगा। आपने मेजबान उमैस मुनीर को दीजिए इजाजत, मिलते हैं अगली वीडियो में नई मालूमात के साथ।